बोलिए। मैं सिद्धनाथ शाह। मुझे गले में बहुत प्रॉब्लम थी। मैं जब भी कुछ खाता था तो मेरी सांस अटक जाती थी और मैं बुरी तरह परेशान हो जाता था। ऐसा लगता था मैं मर जाऊंगा, इतनी ज़्यादा सांस मेरी अटक जाती थी। तो फिर मुझे आईपास के बारे में पता लगा, तो फिर मुझे बताया गया कि आईपास आप लीजिए, इससे आपकी सांस को काफ़ी आराम मिलेगा। तो फिर मैंने धीरे धीरे इसको लेना शुरू किया और आज मैं 4 महीने से ले रहा हूँ। इससे मेरी सांस की बीमारी पूरी तरीके से खत्म हो गई। जो पहले अटकता था, मेरी सांस रुक जाती थी, वो बीमारी अभी एकदम खत्म हो गई है। बहुत बढ़िया। हाँ, तो इससे आपको आराम है? इससे पहले आपने कोई डॉक्टरी इलाज कराया था, कोई दवाई ली थी? इलाज नहीं कराया मैंने, लेकिन मैं डॉक्टरी इलाज से बहुत डरता था। एलोपैथ से मैं बहुत डरता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि इससे एक दवाई खाने से दो बीमारियों का जन्म और हो जाता है शरीर में। इसलिए मैंने इसको हमेशा ढूंढा कि कहीं आयुर्वेद में कोई इलाज मिल जाए तो मैं उससे जल्दी ठीक हो जाऊंगा। थैंक यू। ओके।